कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे होंगे। आज मैं मार्केट गया था और वहाँ से लाया मुर्गी के बच्चे जिन्हें कहते हैं चिक्स। चलो अब देखते हैं मैं कैसे चिक्स लाया हूँ और कितने चिक्स लाया हूँ। 1 2 3 4 चिक्स। देखो ना ये कितने प्यारे, पर इसमें से 3 सो रहे हैं और बस 1 एक्टिव है। करो मैं कितने के लाया हूँ नहीं पता, चलो मैं बताता हूँ। 8 रुपए का एक अंडा आता है और मैं 5 रुपीज का एक चिक लाया हूँ, मतलब 20 रुपीज के 4 चिक्स। अब मैं इनके साथ क्या करूँ? चलो पहले इन्हें खाना खिलाऊंगा, फिर मैं इन्हें पानी पिलाऊंगा और इनके लिए मैंने एक हाउस भी बनाया है जिसमें ये रात को सो सकते हैं, चिकन हाउस। इन्हें राइस खिलाऊंगा, बासमती राइस। अरे बाबा मुझे लगता है इन्हें तो भूख ही नहीं है। इन्होंने जगह जगह पॉटी की हुई है, मतलब इनका पेट भरा हुआ है। ये वाला तो खा रहा है। इन्होंने तो खाना नहीं खाया। अब कोशिश करती हूँ कि ये पानी पिए। ये तो पानी भी नहीं पी रहे। मुझे लगता है इनका सब कुछ भरा हुआ है। अब इन्हें सुलाने की कोशिश करती हूँ। इसने भी नहीं पिया। मुझे लगता है इन सब ने पानी नहीं पिया। मुझे लगता है इनका सब कुछ भरा हुआ है। चलो इन्हें सुलाने की कोशिश करती हूँ। अमेजिंग। चलो इन्हें सुलाते हैं। अब मैं इन्हें चिकन हाउस में सुलाने जा रहा हूँ। ये गया 1, ये गया 2, ये गया 3, ये गया 4। बाय बाय। भी नहीं आ रही है, ये आराम से सो रहे हैं। अब हम इन्हें आराम कर देते हैं और हम कल इन्हें खाना भी खिलाएंगे, पानी भी पिलाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो में बाय बाय।